आजकल जब हर कोई अपना स्वार्थ के लिए नेचर को छेड़ रहा है, चाहे वो जंगल काटना हो या फिर पशु पक्षियों को मारना हो। और दूसरी तरफ एक ऐसा लड़का जिसने अपना पूरी जिंदगी लगा दी नेचर और पशु पक्षियों का सेवा करने में, वो है जंगल का रखवाला राधेश्याम बिश्नोई। लेकिन सबसे बड़ी दुख की बात है, ये अभी हमारे बीच में नहीं है। इसी साल में इनका देहांत हो जाता है। वो बोलते हैं ना, अच्छे इंसान को भगवान जल्दी बुला लेता है। मैं प्रे करूँगा ए भाई जहाँ पर भी हो अच्छा हो।